कर लो। ये दर्द हो रहा है? थोड़ा दर्द होगा। हटाओ और पूरी तरीके से, हाँ पैर हटाओ। हाँ ठीक है, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल रिलैक्स, छोड़ देना। और नीचे गर्दन ढीला छोड़ दो। गहरी सांस लो, गहरी सांस लो। हाँ ठीक है, दोनों घुटने मोड़ो। एकदम ढीला छोड़ दो। हाँ ठीक है, ऐसे करो। रिलैक्स करो। एक और, ढीला, हाँ एकदम ढीला। रिलैक्स। चेको गैस। सर इसमें मतलब बेकार हो जाता है सर। कोई बताओ। ठीक, दोनों घुटने मोड़ो। जब कहेंगे तो पैर धीरे धीरे नीचे लेके जाना, ठीक है। ठीक है, नीचे लेके जाओ। हाँ एक बार और ऊपर से नीचे मोड़ा था। रहने दो पैर सीधा। ठीक है, गहरी सांस। छोड़ दो ढीला एकदम, हाँ रिलैक्स। हाँ ठीक है, चेक करके देखो जरा। सर ऐसे मुझे पता नहीं चलेगा। हाथ पकड़े को, हाँ
अभी कैसे मिला के देख रहे थे, ऐसे कैसे मिला रहे थे? सही ये लो। सही हो गया। कोई डिफरेंस है पहले से वैसे ही? ठीक है। एकदम रिलैक्स रखना। उठ के बैठो आराम से। चेक करो अभी, हाथ से चेक करो। Relax. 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 Which one? Relax. Relax. कितने दिन पुराना बता रहे हो प्लीज ये? सर लगभग ये तीजा हाँ तो फिर एक बार एडजस्ट होगा मुझे लगा कि हाँ छोड़। हाँ ठीक 50% से 70% के आसपास।